दोस्तों साइंटिस्ट ने जब स्पेस में मौजूद ऑब्जेक्ट्स का साउंड कैप्चर किया तो उन्होंने पाया कि प्लैनेट्स भी अजीब और डरावनी आवाजें निकालते हैं। एक्चुअली पहले साइंटिस्ट ने प्लैनेट से आ रहे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को ऑडिबल साउंड वेव में कन्वर्ट किया जिससे उन्हें सुना जा सके और उन्हें ये आवाजें मिली। आपको इनमें से सबसे ज्यादा वियर्ड किसका साउंड लगा?